जदि आपंक थंडा काश छिंक होउथुबो किंबा ठंडा बिल्कुल भी छाड़ू नथुबो ताले एही चा रेसिपी को निश्चित भाव में ट्राई करंतु। थंडा काश एकेबारे कमी जिवो गोटिए थरकरे। तेबे आउ डेरी करबानी आजिर एही रेसिपी को देखि नबा। ता पूर्वरु जदि चैनल नुआ थिबे ताले प्लीज सब्सक्राइब करिदेबे। तेबे चलंतु देखि नबा आजिर रेसिपी। एही चा को बनैबा पई एठी हमको किछि मसला दरकार। तो एठी मु दुईटी तेजपत्र नेइची, तापरे किछि छेचा हेतिबा अदा नेइची, तापरे एठी देखंतु किछि फ्रेश तुलसी रो पत्र नेइची। एही रेसिपी को बनैबा पई आपण फ्रेश तुलसी पत्र ही व्यवहार करिवे। एबे एहा को आमे साइड रे रखि दबा। चा बनैबा पई एठी मु गोटे पात्र को प्रथमे गरम करि नेबी। सेद्रे एबे दे देबी गोटे बड़ ग्लास पानी। तो जेतिकी हिसाब रे आपण चा बनेयानी की चाहूचंती से हिसाब रे एठी पानी व्यवहार करिवे। पानी टिके हमर गरम ही आसिले एबे एद्रे मु हाफ चम्मच दे देबी चापत्ती। चापत्ती की दे साइला परे भल भाबरे पानी रे मिसई नेबी। चापत्ती टिके फुटी आसिला पर्यंत आमे अपेक्षा करिबा। चापत्ती फुटी आसिलाणी एबे एद्रे मु छेचिकी रखिथिबा अदा को दे देबी। अदा को या सहित किछि समय पई फुटेबा जेमति कि आ भितर को फ्लेवर टी बढ़िया भाबरे चली जिवो। अदा एथि पई व्यवहार कली हमर ठंडा काश छिंक पई अदा बहुत लाभदायक। एबे एद्रे दुईटी तेजपत्र दे देबी। तापरे एद्रे दे देबी किछि तुलसी रो पत्र। ए सब को दे साइला परे किछि समय पई फुटिबा पई छाड़ी दबा। तेजपत्र आउ तुलसी रो फ्लेवर बढ़िया भाबरे हमर गरम पानी सहित फुटी आसिले एबे एद्रे मु गोटे बड़ चम्मच दे देबी चीनी। जदि आपन को चा रे चीनी खाइबा नेकी पसंद नुहे किंबा आपन डायबिटीज पेशेंट ताहले चीनी को अवॉइड करि परिबे। एबे या भल भाबरे फुटी आसिले आमे गैस टी को बंद करि दबा। तेबे चा तो हमर पूरा एकदम रेडी। एबे या को गोटे कप को आमे ढाली नबा। तेबे गर्मा गरम तुलसी अदा चा हमर पूरा रेडी। एहा को ठंडा काश छिंक जिते बेले भी आपन को होउची थरे मात्र पी नियंतु। पूरा पूरी आपन को काश छिंक सबु ठंडा पूरा भल हो जिवो। जदि आजिर रेसिपी आपण मानन को पसंद आसी थाए ताले प्लीज आम चैनल ओडिशा विलेज फूड को निश्चित भाव में सब्सक्राइब करिदेबे। तेबे आजि पई तो एतिकी। पुणी देखा आउ एक नुआ रेसिपी सहित रहुची। धन्यवाद।